जे बिनु काज दाहि नेहु पाए। परहित हानि लाभ जिनके रे, उजरे हरस बेसद बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों को हित की हानि की जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरों के उजाड़ने में ही हर्ष और बसने में विषाद होता है। हरिहर जसरा केस राहु से, पर अकाज भट सहस बाहु से। जे पर दोष लखहे सहसाखी, परहित घृत जिन के मन माखी। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान है, अर्थात जहाँ तक कहीं भगवान विष्णु या शंकर के यश का वर्णन होता है, उसमें भी वे बाधा डालते हैं और दूसरों की बुराई करने में सहस्त्र बाहु के समान वीर हैं। वे दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के दिए जिनके लिए मक्खी के समान हैं, अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए कामों को अपनी हानि करके भी बिगाड़ सकते हैं। तेज कृशानो रोष महिषेषा, अग अवगुण धन धनी धनेशा। उदय केत समहित सबही के, कुंभकर्ण सम सोवतनी के। जो तेज दूसरों को जलाने वाला, ताप में घी और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी हैं, जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु पुच्छल तारे के समान हैं और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई होती है। पर अकाजु लगे तन पर हरही, जिम हिम उपल कृषि दल गरही। बंदउ खल जस शेष सरोसा, सहस बदन वर नय पर दोषा। जैसे ओले खेती का नाश करके आप भी गल जाते हैं, वैसे ही वे दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुनि पेरन बहु प्रत राज समाना, पर अग्र सुनहि सहस दशकाना। बहुर शत्रु सम बिनवउ तोहि, संतत सुरानीक हित जेहि। वचन वज्र जहि सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। पुनः उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, के समान जाकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं। फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा मदरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरानी का अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है, जिनको कठोर वचन रूपी वज्र गदा प्यारा लगता है और जो हजार आंखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरमत हित सुनत जरहि खलरी, तिजार पान जुग जोरि जन बिनती करहि सप्रीत। सियावर रामचंद्र पद जय शरणम संग, हरि ओम जय जय श्री राम। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता हूँ। मैं अपनी दिस कीन निहोरा, तिन निज ओरन लाओ बभोरा। बायस बल अहि मति अनुरागा, होए निरामिस कबहु की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। औरों को बड़े
प्रेम के लिए चाहिए, परंतु वे क्या कभी मांस का त्यागी हो सकते हैं। बंदौ संत सज्जन चरना, दुख प्रद अभय बीच कछु वरना, बिछुरत एक प्राण हर लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले, और परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत जो बिछुड़ते समय प्राण लेते हैं और दूसरे असंत मिलते ही सब पर दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। उपजहि एक संत जग माही, जलज जोक जिमे गुण बेल खाई, सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जल दे अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक ही साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोग की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोग शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगता है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला होता है, और असाधु मदरा के समान मोह प्रसाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला होता है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी आगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों को समुद्र मंथन में ही अमृत और मदरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भल अनभल निज निज कर तूती, लहत सुजस पर लोक विभूति, सुधा सुधा कर सुरसर साधु, गरल अनल कल मल सर व्याधु, गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जहि भावनी तहि सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की प्राप्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगा जी और साधु एक विष अग्नि का कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्म नशा और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलायहि ले लहि लहि नचायहि नीचो, सुधा सराहं अमरता गरल सहारं मीचु, सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवभूषु दशरथ अजिर बिहारी, राम सिया राम जय जय राम। भला भलाई को ग्रहण करता है और नीच नीचता को ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में होती है। खल अग अगुण साधु गुण गाहा, अवय अपार उदते अवगाहा, तहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्यागन बिनु पहचाने। दुष्टों को पापों और अवगुणों की और साधुओं को गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथवा समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनको ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भलहि पोच सब विधि उपजाए, गने गुण दोष वेद बिलगाए, कहि वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राती, साधु असाधु सो जात कुजाती, दानव देव ऊंच और नीचू, अमौ सुजीवन माहुर मीचू, माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंग अवनीशा।
सा। काशी मगसुर सरिस क्रमनासा, मरो मारव महे देव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। राम सिया राम सिया राम, जय जय राम। सुख दुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु, सुजाति कुजाति, दानव देवता, ऊंच नीच, अमृत विष, सुजीवन सुंदर जीवन, मृत्यु माया ब्रह्म, जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता, रंक राजा, काशी मगार, गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ा मालवा, ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक, अनुराग वैराग, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने इनके गुण दोषों का विभाग कर दिया जाता है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन करतार, हंस संत हंस गुण गहि पय, पर हर बारि विकार, सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देय विधाता, सब तजि दोष गुण नहीं मनोराता। काल सुभाव कर्म बरि आई, भले हूँ प्रकृति सब चुकई भलाई। सो सुधार हर जन जिम रेही, डले दुख दोष बेमल जसु देही। खलौ करहि भल पाई सुसंगु, मिटहि न मिलन शोभाए अभंगु। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरुक्त हो जाता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले ही लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग ना होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लके सुबेश जग वंचक जो, बेस प्रताप पूजहि तो। उगरहि अंत न होय निबाहु, काल नेम जिम रावण राहु। जो वेश भारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप में जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े में आ ही जाते हैं। अंतकाल उनका कपट नहीं निभता। जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ था। कि ये हो कुबेश साधु सनमानु, जिम जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगत लाहू, लोक वेद वेदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवंत और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग में से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ाए रज पवन प्रसंगा, की चहे मिलहे नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर में तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर में तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगत कारिक होई, लखऊ पुराण मंजो मस सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता, होई
जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं अलफ कहलाता है और धुआं सुसंग के सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने में काम आता है। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग में बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भज्यु जल पवन पट पाई कुजोग सुजोग होई कुवस्तु सुबस्त जग लखहि सुलक्षण लोग सियावर राम जय जय राम। सम प्रकाश तम पाक पहु दहु नाम वेद विधि कीन शशि शोषक पोषक समुझ जग जस अपजस दीन सियावर राम जय जय राम। जड़ चेतन जग जीव जत सकल राममय जान बंदौ सबके पद कमल सदा जोरी जुग पान सियावर राम जय जय राम। देव धनुज नग नाग नख प्रेत पितर गंधर्व बंदौ किन्नर रजनी कर कृपा करऊँ सब सर्व सियावर राम जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी द्रवउषु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही होता है, परंतु विधाता ने इसके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल पक्ष और दूसरे का नाम कृष्ण पक्ष रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने इसका यश और दूसरे का अपयश दे दिया है। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सबको राममय जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देवता दैत्य मनुष्य नाग पंछी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जात जीव जल थल नववासी। सिय राममय सब जग जानी करऊँ प्रणाम जोरे जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वदहज अंडज द्विंजज जरायुज जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सबसे भले हुए इस सारे जगत को श्री सीता राम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जानी कृपा कर किंकर मोहू सब मिल करहूँ छाड़ छल सोहू। निज बुद्धि बल भरोसा मुहि नाही ताते विनय करऊँ सब पाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर मुझ पर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चहूँ रघुपति गुण गाहा लघुमत मोर चरित अवगाहा। सूजन एकऊँ अंग उपाऊ मन मति रंग मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है, इसलिए इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेस मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन की बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मत अत नीच ऊंच रुचि आछी चहु अमित जग जुराए न छाची। क्षमहे सज्जन मोर लिड़ाई सुनहु बाल वचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीच और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी लड़ाई को क्षमा करें और मुझे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुने। जो बालक कह तो तरवाता सुनहि मुदित मन पितो और माता। हसहि कूर कुटिल कुविचारी जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोष को ही
भूषण रूप का धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, वे हंसेंगे। निज कवित कहीं लागननी का, सरस होए अथवा अतिनी का। जो पर भनित सुनत हरसाही, ते बर पुरुष बहुत जग माही। रसीले हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं होते। जग बहु नर सर शशि सम भाई, जेने जबाड़ बढ़े जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर बुध बाढ़ जोई। हे भाई, जगत में तालाब और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखता है, उमड़ पड़ता है। भाग छोट अभिलाष बड़ करऊं एक विश्वास, पहे सुख सुने सुजन सब खल करहं उपहास। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। अब प्रभु कृपा करहो यही भांति, सब तज भजन करहें दिन राति। राम सिया राम जय जय राम। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। बोल सियावर रामचंद्र भगवान की जय, पवन सुत हनुमान की जय। था विसर्जन होते है सुनहु वीर हनुमान, आए हो तहाँ जाइए सदा करो कल्याण। सियावर राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय